યુપીના પૂર્વ મુખ્યમંત્રી જગદંબિકા પાલજી આજે ગુજરાતની મુલાકાતે આવ્યા છે. ખાસ કરીને સીધી તેમની સાથે વાત કરીએ. સરજી, આપ ગુજરાત કે દોરે પર આવે હે, ક્યા કહેના ચાહીએ? આને કા અવસર મિલા વો યહાં પે ઉત્તર ભારતીય સમાજ કા જો સંગઠન હૈ ઉસને મુજે બુલાયા થા. ઓર એક ગુજરાત પે જો હૈદરાબાદ મે છઠ પર્વ સમન્વય સમિતિ હૈ જિસકે અધ્યક્ષ હૈ કે કે ઓઝા જી, જો હમારે ઇસ તરહ કે મેં સામાજિક કાર્યો કે દોરે પે થા. ઓર આજ જો આને કા મેરા મકસદ થા કે ઇસ ગુજરાત મેં જો બડી સંખ્યા મેં ઉત્તર પ્રદેશ કે બિહાર કે ઝારખંડ કે રાજસ્થાન કે ઉસ ઉત્તર ભારતીય સમાજ કે લોગ રહેતે હૈ ઓર વો લોગ અબ ઉનકી પીઢિયાં હૈં, ફર્સ્ટ જનરેશન સેકન્ડ જનરેશન આગે, ઓર વો એક બડા યોગદાન યહાં પે કર રહે હૈં યહાં કે વિકાસ મેં, યહાં કી તરક્કી મેં. તો એક તો મેં ગુજરાત કે મુખ્યમંત્રી કો બધાઈ દૂંગા ઓર હમારી સરકાર કો કે ઉહોને ઉસ બડે સમાજ કે લિયે જો હમારી બડી સંખ્યા રહેતી હૈ ઉનકો છઠ કે પર્વ કે લિયે ઉસ સાબરમતી રિવર ફ્રન્ટ કે ઇન્દિરા બ્રિજ કે નીચે એક બડી જગહ બના કે દિયા હૈ. મને લગતા જો દેશ મેં ઇસ તરહ કા છઠ ઘાટ કમ હુઆ જિસ પે ગુજરાત સરકાર ને કરીબ 13 કરોડ રૂપિયા ખર્ચ કિયા હૈ. તો હમારે પૂરે જો વહાં પે કમ સે કમ 2.5 લાખ લોગ જો છઠ કા પર્વ શરૂ હોતા હૈ ઓર હમારી છઠ કી જો સતી બહેન હોતી હૈ વો ઉસકા છઠ કા વ્રત રખતી હૈ નહાય ખાય કે ખરના કો. ઓર જિસ તરીકે સે સૂર્ય કે અસ્તાંચલ પે સૂર્ય કો અર્ઘ દેતી હૈ પાણી બચ્ચે કરતે હૈ ઓર ફિર જબ સૂર્યોદય હોતા હૈ સ્પીકર મે તો યે પહેલી દુનિયા મે ઇસ તરહ કા વ્રત હુઆ જિસમે 36 ઘંટે હમારી બહેને માતાએ નિરાજલ. બિલકુલ, ખાસ કરકે છઠ કા જો કાર્યક્રમ હૈ વો અહેમદાબાદ મેં જૈસે કે આપને વાત કિયા ઇન્દિરા બ્રિજ કે નીચે જો ઘાટ કા પર્વ કી જો આપને વાત કી તો ઉસકો લેકર એક સ્પેશિયલી અહેમદાબાદ મેં આપ ક્યા કરના ચાહેંગે? મુજે બહોત અચ્છા લગા કે જિસ તરહ સે યહાં સે સભી વોક ઓફ લાઇફ કે લોગ, ચાહે વો સર્વિસેજ મેં હૈ, શિક્ષક હૈ યા વ્યાપાર મેં હૈ યા નોકરી મેં હૈ, યહાં જો રહેતે હૈ ઓર જિનકી આસ્થા ઉસ છઠ પર્વ પે હૈ ઓર ઉસમે એક પહેલ કરકે સભી લોગોને એક સમન્વય સમિતિ બના કરકે ઓર હર સાલ મુજે ઇસ બાત કા ભી પ્રસન્નતા હૈ કે પ્રદેશ કે મુખ્યમંત્રી ચાહે નરેન્દ્રભાઈ મોદીજી રહે હું યા હમારે આજ કે મૌજૂદા રૂપાણીજી હું ચીફ મિનિસ્ટર હું, સભી વહાં પે જાતે હૈ. બિલકુલ સર જી, ખાસ કરકે વાત કરવામાં આવે તો ઉત્તર ભારતીય વિકાસ મંચ કા જો સાંસ્કૃતિક કાર્યક્રમ હૈ ઉસ કાર્યક્રમ મેં આપકી મુખ્ય અતિથિ કે રૂપ મેં આપકા આગમન હુઆ હૈ ઉસકો લેકર કાર્યક્રમ કો લેકર ક્યા કહેના ચાહેંગે? ઉત્તર ભારતીય સમાજ કે જબ કિસી કાર્યક્રમ મેં આતે હૈ તો ઉસમે મુખ્ય અતિથિ કા સવાલ હૈ, યે અહેસાસ હોતા હૈ કે હમ અપને પરિવાર કે કાર્યક્રમ મેં આયે હૈ ઓર પરિવાર કો ભી એક તાકત મિલતી હૈ કે વો અગર વહાં સે ચલ કે યહાં પે વો આકર કે ગુજરાત કે વિભિન્ન હિસ્સો મેં રહેતે હો, અહેમદાબાદ મેં રહેતે હો, તો અગર કોઈ સામાજિક સાંસ્કૃતિક યા ઇસ તરહ કે કાર્યક્રમ કરતે હૈ ઓર ઉન કાર્યક્રમો મેં કોઈ વો પુરાને લોકગીત યા હમારે કોઈ અચ્છે કલાકાર યા સબકો ઉસમે જો આમંત્રણ હોતા હૈ ઓર હમ લોગ આતે હૈ તો ઉસસે બિલકુલ ભી અચ્છા લગતા હૈ કે હમારે સમાજ કે જો લોગ સાર્વજનિક જીવન મેં હૈ વો હમારે ગુજરાત કી ભી જિંદગી મેં ઓર હમારી શૈલી મેં ઉસકે હિસ્સેદાર બનતે હૈ. ઓર ઇસ તરહ કે કાર્યક્રમ કા જો મકસદ હૈ યે લોગો કો જોડતી હૈ, કમ સે કમ લોગ જીવન મેં અપને રોજ દૈનિક કાર્યો મેં ઇતના વ્યસ્ત હોતે હૈ, લગાતાર ભાગ દોડ કી જિંદગી મેં પલ દો પલ કી ભી ફુરસત નહીં હૈ. લેકિન અબ જૈસે આજ ફોટબોલ સંઘા આલા હોગા ઓર ઉત્તર ભારતીય સંઘને બુલાયા હૈ તો અબ ઉસમે કાફી બડી સંખ્યા મેં લોગ ઇકઠ્ઠા હોંગે ઓર વો ભી જાયેંગે, હમારે ઓર મહેમાન ભી આ રહે હૈ, ઉસસે એક અવસર મિલતા હૈ
समाज के लोग इकट्ठा हो रहे हैं, आपस में विचारों का आदान प्रदान होता है, आपस में बॉन्डिंग मिलती है, एक लोगों के साथ रिश्ता संदेश जाता है, पैगाम जाता है, तो भाईचारे का जाता है। खास करके आप यूपी के मुख्यमंत्री पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, तो यूपी को लेकर क्या कहेंगे? कि यूपी में आज जिस तरह से केंद्र में बने मोदी जी की सरकार है, उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ जी हैं मुख्यमंत्री, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। आपने देखा होगा इस बार लोकसभा के चुनाव में श्री नरेंद्र मोदी जी ने केवल वोट जनादेश के लिए नहीं मांगा था कि हमें जनादेश मिलेगा भारतीय जनता पार्टी की हम सरकार बनाएंगे, उन्होंने इस बार जो जनादेश मांगा था नरेंद्र मोदी भाई ने, वो एक नए भारत के निर्माण के लिए मांगा था। और आज वो एक नया भारत कौन सा, वो भारत जो देश के 130 करोड़ आबादी का देश है और अभी भी लोगों के घरों में लोग पास आवास नहीं था, लोगों के घरों में शौचालय नहीं थे, घरों में क्लीन एनर्जी के लिए कोई गैस का चूल्हा नहीं था या सौभाग्य का बिजली का कनेक्शन नहीं था, तो इस तरह से जब एक हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को क्लीन एनर्जी के साथ धुएं से मुक्त रसोई हो, शौचालय से मुक्त घर हो, अपने सर के ऊपर पक्की छत हो, उस भारत के निर्माण की जो कल्पना की है, आज उसी दिशा में उत्तर प्रदेश की भी सरकार योगी आदित्यनाथ की, उसने 2.5 साल पूरे किए। अगर 2.5 साल में इस सरकार का मूल्यांकन करें तो मुझे लगता है कि जो उत्तर प्रदेश में विकास का पहिया जो थम सा गया था अखिलेश की मायावती की सरकारों में, वहाँ भी एक नई कार्य संस्कृति क्या एक उत्पत्ति हुई है और आज उत्तर प्रदेश बहुत से मामले में देश का नंबर एक राज्य बन गया। यूपी के डेवलपमेंट की बात करें, आप यूपी के डेवलपमेंट किस तरीके से देखते हैं? पैमाना क्या होता है, किसी राज्य के विकास का पैमाना होता है उसके प्रधान। आज पूरे देश में उत्तर प्रदेश पहला राज्य है जहाँ 25 लाख प्रधानमंत्री आवास 2.5 साल में दिया है, जहाँ कुल कुछ हजार आवास भी पूरे 5 साल में नहीं दिया अखिलेश यादव ने, वहाँ हमने 25 साल 2.5 लाख में दिया है। और आज देश में हम नंबर एक लोगों को आवास मुहैया कराने में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान। उत्तर प्रदेश आज उसने 1.19 करोड़ बिजली के कनेक्शन दिया, देश में प्रथम नंबर पर। हमने 2.61 करोड़ शौचालय बनाने का काम उत्तर प्रदेश में किया, हमारी सरकार नंबर एक पे है। इसी तरह से 1.09 करोड़ हमने उज्ज्वला का कनेक्शन दिया है, उसमें नंबर एक पे है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, जिसमें किसानों को प्रत्येक वर्ष में 6,000 रुपये देने का फैसला किया, उसमें भी नंबर एक है। MSME में हम जो लघु उद्योग है उसमें भी नंबर एक पे है, उत्पादन में नंबर एक पे है। तो इस तरह से उत्तर प्रदेश जो सबसे पिछड़ा राज्य कहा जाता था, आज योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश तेजी से विकास के दौर में है। कश्मीर की बात करें तो कश्मीर के अंदर जो दो कदम है 370 और 35, उसमें अभी तक हम क्या कहते थे कि जम्मू कश्मीर ये इंटरनल पार्ट ऑफ आर कंट्री, ये हमारा अभिन्न अंग है। आज पहली बार आज़ादी के बाद भारत का संविधान, जम्मू कश्मीर अभिन्न अंग होने के बाद भी हमारा संविधान हमें लागू था। वहाँ पे तिरंगे की जगह पर लोग पाकिस्तानी झंडा लहराते थे, आज कम से कम आपने देखा कि अब जम्मू कश्मीर में भी एक विधान एक निशान एक विधान का, जो श्यामा प्रसाद मुखर्जी की मांग थी उसको पूरा करने का काम भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हों या श्री अमित शाह जी गृहमंत्री हों, जिस तरह से उन्होंने दोनों सदनों में इसको पारित कराया। और आज 1.5 महीने से ऊपर हो गया, एक गोली भी जम्मू कश्मीर की वादियों में नहीं चली है और अब जम्मू कश्मीर भी देश की मुख्यधारा से जुड़ गया, जम्मू कश्मीर में भारत का संविधान लागू होगा,
भारत की लोकसभा में पारित किए गए जो 115 कानून हैं वो जम्मू कश्मीर की युवाओं पे, जम्मू कश्मीर की जनता के लिए हितकर होगा। युवाओं को बड़े पैमाने पर रोजगार मिलेगा, वहाँ पर निवेश होगा, लोगों को जो आज बेरोजगारी का शिकार होना पड़ता है, पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। तो आज जम्मू कश्मीर भी जिस तरह से अब तेज़ी से बदल रहा है, पूरी दुनिया उसको हमारे साथ है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान ने यूनाइटेड नेशन से लेकर के अमेरिका, जापान, चाइना, रूस सभी जगह उन्होंने अप्रोच किया, लेकिन साफ सभी ने कह दिया कि जम्मू कश्मीर भारत का अंदरूनी मामला है। और प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी स्पष्ट कर दिया कि इसमें हम किसी की मध्यस्थता नहीं स्वीकार करेंगे, ये द्विपक्षीय मामला है, बायलेटरल है, और ये हम आपस में ही करके समझाएंगे। तो आज कितनी बड़ी जम्मू कश्मीर पे भारत की जीत हुई, इसका श्रेय नरेंद्र मोदी जी अमित शाह को, और न केवल जीत हुई है बल्कि आज पाकिस्तान अलग फर्क पड़ गया है, अकेला पाकिस्तान है भारत के साथ दुनिया का। देखिए, अभी तक तो जब से देश आज़ाद हुआ वहाँ पे धारा 370 और 35 से लागू था, लेकिन उसके लागू रहते हुए फिर जम्मू कश्मीर का क्या विकास हुआ? आए दिन वहाँ पत्थरबाजी होती थी, आए दिन अगर सीमा पार से आतंकवादी आते थे और उनको पैरामिलिट्री फोर्सेज अगर इनकाउंटर करती थी तो उनके समर्थन में युवा खड़े हो जाते थे। अगर रोजगार मिल रहा होता तो युवा क्यों आतंकवादियों के समर्थन में खड़ा होता, हाथों में पत्थर क्यों लेता, या किसी के जनाजे में तिरंगा की जगह तो पाकिस्तानी झंडा लेके कौन जा रहा था? मुझे लगता है कि ये 370 35 से पहले समाप्त हो जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक किसी प्रधानमंत्री ने ये साहस नहीं किया। आज हटा है, आपने जम्मू कश्मीर के श्री राज्यपाल को देखा होगा, सत्यपाल मलिक जी ने कहा कि 50,000 युवाओं को रोजगार मिलने जा रहा है, हम भर्तियां शुरू करने जा रहे हैं। तो मुझे लगता है बहुत तेज़ी से युवाओं को रोजगार मिलेगा, इसकी गारंटी। अहमदाबाद की, गुजरात के अहमदाबाद की मुलाकात पर वो आप खास करके गुजरात और गुजरात के अहमदाबाद के बारे में क्या कहना चाहेंगे? गुजरात तो एक सुशासन का रोल मॉडल बन गया है। आखिर नरेंद्र मोदी जी गुजरात के मुख्यमंत्री थे, जब भारतीय जनता पार्टी ने उनको प्रधानमंत्री प्रस्तावित किया तो उस समय मुख्यमंत्री के रूप में तो लोग उनके सुशासन को, उनके सरकार चलाने के तौर तरीके और समितियों को लोग नहीं जानते थे, लेकिन जिस तरह से उन्होंने देश में प्रधानमंत्री बनने के बाद अभी 100 दिन में दूसरी बार दोबारा चुन करके हम आए हैं, मोदी 2 की सरकार बनी है, 100 दिन के अंदर धारा 370 3 तलाक को पास करके अल्पसंख्यक महिलाओं को उनको एक सुरक्षा देना, और जिस तरह से हमने स्पेस पे काम किया चंद्रयान में, तो मुझे लगता है कि आज हम हर क्षेत्र में दुनिया का मुकाबला कर रहे हैं। तमाम अंतर्राष्ट्रीय फोरम पे, चाहे वो अभी यूनाइटेड नेशन में हैं या आज ह्यूस्टन में, जिस तरह से 50,000 अमेरिका में 50,000 लोग इकट्ठा हों, इट इज़ नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। लोग वहाँ के मीडिया के लोग कह रहे हैं कि या तो पोप में इतनी बड़ी क्राउड आई थी, या पोप के बाद कोई विदेशी नेता है जो अमेरिका की धरती पे इतना क्राउड इकट्ठा कर रहा है। और उसमें आप सोचिए, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भी शामिल हो रहे हैं, जबकि वो भारतीयों को, प्रवासियों को संबोधित करेंगे। ये सम्मान क्यों नरेंद्र मोदी का नहीं है, ये भारत का सम्मान है। खास करके उत्तर भारत के लोगों के बारे में, उत्तर भारत के लोग इस गुजरात की मुख्य धारा में शामिल हो चुके हैं, वो इस गुजरात की धरती पे अपने मेहनत से, ईमानदारी से, निष्ठा से इस गुजरात को
देश का नंबर एक राज्य बनाने में जिस तरह से सरकार और यहाँ के लोग अपना योगदान दे रहे हैं, वही उत्तर भारतीय लोग भी दे रहे हैं। और उत्तर भारतीयों ने यहाँ पे एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, चाहे अहमदाबाद हो, सूरत हो, भरूच हो, अंकलेश्वर हो, बड़ौदा हो, इस तरह से सभी शहरों में। और मुझे लगता है कि मेरी शुभकामनाएँ हैं कि वो जिस तरीके से अपनी मेहनत से, परिश्रम से गुजरात के इकोनॉमी में, गुजरात के जीडीपी में, गुजरात के विकास में अपना योगदान देते हैं, उसी तरह से भविष्य में देते रहेंगे। તો આ હતા આપણી સાથે યુપીના પૂર્વ મુખ્યમંત્રી અને ડુંગરજીગંજના સાંસદ જગદંબિકા પાલજી, જેમણે ખાસ કરીને ગુજરાતના એટલે કે ગુજરાતના અમદાવાદની મુખ્ય મુલાકાતે હતા। સાંજે એક કાર્યક્રમની અંદર મુખ્ય અતિથિ તરીકે તે ઉપસ્થિત થવાના છે ભારતીય વિકાસ મંચ દ્વારા। કેમેરામેન શૈલેષ પરમાર સાથે પ્રેમ ચોબે, NS ગુજરાત ન્યૂઝ, અમદાવાદ।